मामा भाई किधर किधर से ले गए थे। यहाँ तो बहुत दौड़ रहा है। ये होती है दौरा ले जाता ले जाता। वहाँ से नीचे जाना है हम लोगों को। वो नीचे देखिए। इधर इधर है वो। ये भाई चल पा रहे हैं। ये दूसरे गांव से दूसरे गांव जाने का रास्ता है। एक गांव से दूसरे गांव जाने के वो नीचे जाएंगे। देखिए शायद दिख रहा होगा आपको वहाँ नीचे। इधर से नीचे जाएंगे शायद आपको दिख रहा होगा। एक दूसरा गांव। आइए बाबा। अभी इसी टाइम बारिश आएगा ना तब तो मजा आएगा। जल्दी आओ। चलता रहता बारिश कैसे बंदर भी है। पत्ता बहुत फिसलता है। ये जो पात है ना उसका पेड़ का, ये बहुत फिसलता है। यहाँ के हाईवे कहा जाएगा ये हाईवे नहीं है, रोड है। हाँ ये रोड। ये देखिए यहाँ से घने जंगल है। अब किधर? इधर इधर उधर नहीं। इधर तो धारा में ले जाएंगे हम। अच्छा थोड़ी ना दिखेगा यार, रास्ता ही नहीं दिखेगा। तो लगा इधर देखिए। ये मेरी कुटी सी प्यारी सी पत्नी है। यही पत्नी है। देखिए जंगल। उधर से आए थे हम लोग, वहाँ ऊपर से आए थे। ऊपर एक घर है। देखना
ज़्यादा ही दिख रहा है।